Hello everyone, how are you? I hope you all are fine. Welcome back to EdPAC classes. This presentation is for class 1, subject English reader, chapter number 2, the school picnic. Today's topic is summary. Lecture number 4. This story is about kids who are going for a picnic and they are very happy. Let us know how their picnic and what activities they are doing. ये story उन बच्चों की है जो picnic के लिए जा रहे हैं और बहुत खुश हैं. चलो देखते हैं उन्होंने picnic में वो क्या कर रहे हैं, उन्होंने कौन कौन सी activity की. The children are going to fun park for picnic. The children are going to fun park for picnic. बच्चे picnic के लिए fun park जा रहे हैं. कहाँ जा रहे हैं? Fun park. They are very excited to go there. Excited means उत्साह. वे बहुत उत्साहित हैं वहाँ जाने के लिए. कहाँ जाने के लिए? Fun park जाने के लिए. Students, suppose if you are going to picnic, then you must be happy, na? आप भी खुश होते अगर आप picnic जाते. The fun park is near the city. Near means pass, city means शहर. Fun park जो है वो शहर के पास है. The children are going there by school bus. बच्चे वहाँ school bus से जा रहे हैं. किससे जा रहे हैं? School bus से. Many children are in the park from other schools also. Many children means बहुत से बच्चे. Other schools दूसरे schools. Also means भी. Park में दूसरे school से भी बहुत से बच्चे हैं. They are smiling as if they know each other. Smiling means हंस रहे. Know means जानना. वे ऐसे हंस रहे हैं जैसे कि एक दूसरे को जानते हैं. Because they are very happy. वो बहुत खुश है ना, इसलिए they are smiling as if they know each other. वो ऐसे हंस रहे हैं जैसे वो एक दूसरे को जानते हैं. There are many big, small and colorful rides in the park. There means वहाँ. Many means बहुत. Big means बड़ा. Small means छोटा. Colorful means रंग बिरंगा. Rides means सवारी. Park means park. वहाँ park में बड़ी, छोटी और रंग बिरंगी बहुत सी सवारियाँ हैं. The children take different types of rides. Children means बच्चे. Different means तरह तरह की. Rides means सवारियाँ. बच्चे तरह तरह की सवारियाँ लेते हैं. Sometimes they take giant wheel ride and sometimes they take merry-go-round ride. Okay. They shout and clap when the ride goes up and down. They means वे. Shout means चिल्लाना. Clap means ताली बजाना. Ride means सवारी. Goes up ऊपर जाना and down नीचे आना. They shout and clap when the ride goes up and down. वे चिल्लाते हैं और ताली बजाते हैं जब सवारी ride जो है वो ऊपर जाती है और नीचे आती है. The teacher buys ice cream and popcorn for the children. Teacher means अध्यापक. Buys means खरीदती हैं. Ice cream means ice cream. Popcorn means popcorn. For the children, बच्चों के लिए. Teacher बच्चों के लिए ice cream और popcorn खरीदती हैं. Students, do you like ice cream and popcorn? Yes, I know you like popcorns and ice cream. The children are happy and they move from side to side as the
elephant walks. The children are happy. Happy means खुश. बच्चे खुश हैं. And they move from side to side. और वे side to side चलते हैं as the elephant walks. जैसे हाथी चलता है उसके साथ साथ बच्चे भी चलते हैं. After some time, they feel hungry. After some time means कुछ देर के बाद. They feel hungry. Hungry means भूखा. उन्हें भूख लगती है. Who feel hungry? The children feel hungry. बच्चों को भूख लगती है. They sit under the shade of a thick tree to have a lunch. They sit. वे बैठते हैं under the shade of a thick tree. एक मोटे पेड़ की छाया के नीचे to have a lunch. दोपहर का खाना खाने के लिए. वे दोपहर का खाना खाने के लिए एक पेड़ की छाया के नीचे बैठते हैं. सुकन्या ब्रिंग्स इडलीज एंड पायल उपमा एंड जिया ब्रिंग्स पकोड़ास. सुकन्या ब्रिंग्स मींस लाना. सुकन्या ब्रिंग्स इडलीज. सुकन्या इडलीज लाती है एंड पायल उपमा लाती है एंड जिया ब्रिंग्स पकोड़ास. और जिया पकोड़ा लेके आती है. क्या लेकर आती है जिया? पकोड़ास. Everyone has a different food. EVERY. Everyone has a different food items. Everyone means सभी. Different means तरह तरह का. Food means खाना. सबके पास तरह तरह का खाना है. They share their food. Who share their food? The children. Children share their food. बच्चे अपना खाना शेयर करते हैं, बांटते हैं. इट इज इवनिंग नाउ. शाम का समय है. द सन इज सेटलिंग डाउन. द सन इज सेटलिंग डाउन. सूरज छिप रहा है. द टीचर आस्क्स द चिल्ड्रन टू पैक अप देयर पिकनिक बैग्स. टीचर मीन्स अध्यापक. चिल्ड्रन मीन्स बच्चे. टीचर बच्चों को पिकनिक बैग्स को पैक करने के लिए कहती है. द चिल्ड्रन आर हैप्पी. बच्चे खुश हैं. डू यू नो वाई? वो क्यों खुश हैं? बिकॉज दे हैज अ लॉट ऑफ फन इन द फन पार्क. उन्होंने फन पार्क में बहुत मज़े किए थे. इट वॉज ग्रेट फन इन द फन पार्क. फन पार्क में बहुत मज़े किए थे बच्चों ने. ओके, नाउ आई एम गिविंग सम वर्ड्स. सो स्टूडेंट्स रिपीट विद मी. न्यू वर्ड्स फॉर रीजन. स्टूडेंट्स दीज आर न्यू वर्ड्स. स्पीक विद मी फॉर प्रैक्टिस. ओके, लेट अस स्टार्ट. नंबर वन, चिल्ड्रन. CHILDREN. Children. What is this? Children. Number two, excited. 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 What is this? Excited. Number three, picnic. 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 What is this? Picnic. Number four, fun park. FUN fun. PARK park. Fun park. Number five, different. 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 Number six, elephant. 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 What is this? Elephant. Number seven, hungry. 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 What is this? Hungry. Number eight, everyone. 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 Speak again. Children, excited. Picnic, fun park. Different, elephant. Hungry, everyone.
This is the solution of previous lecture. Okay. Exercise number 3. Fill in the blanks with A, N or D. We have to fill these blanks. हमें ये blanks fill करने हैं. इनमें या तो A fill करेंगे या N fill करेंगे और या फिर D fill करेंगे. Okay, let us start. Look at this picture. This is a picture of moon. Moon means चाँद. Students, I told you earlier कि चाँद जो भी चीज़ word में एक होती है वहाँ क्या यूज होता है, वहाँ दी यूज होता है. टी एच ई दी, दी मून. नाउ लुक एट दिस पिक्चर. अम्ब्रेला, यू एम बी आर ई डबल एल ए, अम्ब्रेला. चेक द फर्स्ट लेटर, दिस इज अ वोवल. एंड नाउ चेक द साउंड, अम्ब्रेला. अ की साउंड आ रही है तो अ क्या है, स्वर है, और यू वॉवल है तो हम यहाँ क्या यूज करेंगे, एन, ए एन, एन एन, अम्ब्रेला. नाउ लुक एट दिस पिक्चर, स्टार, स्टार, एस टी ए आर, स्टार. स्टार मीन्स तारा. स्टूडेंट्स, दिस इज अ कॉन्सोनेंट. अकॉर्डिंग टू कॉन्सोनेंट वी हैव टू यूज हियर ए, बट दिस इज अ यूनिक, सो वी कैन यूज ऑल्सो दी हेयर. अकॉर्डिंग टू सेंटेंस वी कैन यूज ए ऑल्सो एंड दी ऑल्सो. ओके, सो ए इज ऑल्सो राइट एंड दी इज ऑल्सो राइट. नाउ चेक द, लुक एट दिस पिक्चर. जी आई आर ए डबल एफ ई, जिराफ. चेक द फर्स्ट लेटर, जी. जी इज कॉन्सोनेंट. नाउ चेक द साउंड, जिराफ. किसकी साउंड आ रही है, ज की. और ज क्या है, व्यंजन है. सो वी विल यूज हियर ए, ए जिराफ. अब हम इस पिक्चर को देखेंगे. व्हाट इज दिस, दिस इज एन ऑरेंज. क्या है ये, ऑरेंज है. O R A N G E, ऑरेंज. O क्या है, वॉवल है. और नाउ हम इसकी साउंड चेक करेंगे, ऑरेंज. O क्या है, स्वर है. सो वी विल यूज हियर एन, एन ऑरेंज. नाउ चेक दिस पिक्चर, B E D बेड. चेक द फर्स्ट लेटर ऑफ दिस वर्ड, B. B क्या है, कॉन्सोनेंट है. और जब हम बेड बोलते हैं तो कौन सी साउंड होती है, बेड. B. B क्या है, व्यंजन है, कॉन्सोनेंट है और व्यंजन है, तो हम यहाँ A यूज करेंगे, A बेड. नाउ चेक दिस वर्ड, A E R O P L A N E. दिस इज अ पिक्चर ऑफ एरोप्लेन, हवाई जहाज. ओके, चेक द फर्स्ट लेटर, ए. ए इज वोवल, ए वोवल है. अब हम इसको बोलते कैसे, उसकी साउंड कैसे आती है, अब हम ये चेक करेंगे. एरोप्लेन, एरोप्लेन. अ की साउंड आ रही है, सो वी विल यूज हियर एन. नाउ लुक एट दिस पिक्चर, दिस इज अ पिक्चर ऑफ सन. सन क्या है, पूरे वर्ड में एक ही है, तो हम यहाँ क्या यूज करेंगे, द, टी एच ई, द सन, द सन.